स्टार्ट होगी पांच सेकंड बाद आज सुबह से गर्मी थी विराम जोंजों सूरज आसमान में चड़ने लगा त्यों त्यों बेचैनी बढ़ने लगी विराम हवा बंद और धूप तेज विराम किसी को चैन नहीं विराम सब के मुह से उफ निकलने लगा विराम धूप देखते ही आँखें चौंधिया जाती विराम इस धीशन गर्मी और उशनता को देखकर अनुभवी लोग कहने लगे आज वडशा होगी गर्मी चरम सीमा पर पहुँच गई है विराम किसी काम में जी नहीं लगता परेशानी बन गई है नीद हराम हो गई है विराम पैरा अनुभवियों की बात सच निकली विराम दिन धलते ही पस्चमी आकाश में कुछ घटाएं दिखाई पड़ी विराम छुटपुट बादल आकाश घेरने लगे विराम वे गहराते हुए काली घटा का रूप धारन कर उपर चड़ने लगे बिजली चमकने लगी हवा तेज हो गई पर शीतलता के कारण बड़ी प्यारी लगती विराम सूखे और मुरजाय शरीर में नव जीवन भरने लगा विराम मेंडग अपनी टर टर धनी में वरिशा रानी का स्वागत गान गाने लगे विराम पेरा कुछ ही देर में बादलों से सारा आसमान धक गया विराम बूंदें पढ़ने लगी विराम पहले तो बूंद पढ़ने से कुछ धूल उड़ी पर उनके तेज होने पर हवा चलने लगी विराम हवा की तेजी ने बोचारों का रूप धारन कर लिया विराम जो लोग गर्मी से व्याकुल हो बाहर निकल कर वरिशा का द्रिश्य देखने चले थे कदम बढ़ा कर घरों को लोटने लगे विराम किन्तु बच्चों की तोली आनंद से खुले आकाश के नीचे उचल कूद मचाने लगी विराम बच्चों को बहुत दिनों के बाद पानी मिला था और वे जी भर कर नहा रहे थे विराम वर्षा में भीगने का आनंद ही कुछ और होता है विराम पेरा कुछ ही समय में प्रकृती ने अपना रंग बदल दिया विराम पेडों के मट मैले पत्ते निखर कर हरे भरे होकर लहराने लगे विराम फूल भी धुल जाने से नया रूप धारन कर उमंग से जूमने लगे विराम माटी की सोंधी गंद सांस के साथ खिंच कर हिर्दय में जगह बनाने लगी विराम अहा विसमयादी बोधक इस वर्षा के पहले दिन ने संसार की काया ही पलट दी विराम पेरा वर्षा के इस पहले दिन का आनंद पशू पक्षी भी ले रहे हैं विराम चारा गाहों से भीगी बकरिया और सिर नीचे किये भेड़ें मन में ही प्रसन होकर लोट रही हैं विराम गाय बैल में वर्षा में आनंदित हो उठे हैं विराम भैसें तो पानी से अलग ही नहीं होना चाहतीं उनकी जुलसी हुई मोटी खाल जब तक तर नहीं हो जाएगी तब तक वे टस से मस नहीं होंगी विराम पेरा वर्षा खूब तेज हो गई विराम नालियों में पानी भर गया विराम दिन डूबने के पहले ताल तलयया भर गए विराम उनमें बच्चे कागज की नाव दोड़ाने लगे विराम नाव चलाने की होड और बच्चों की दोड बूढों के मन में रस का संचार करने लगी विराम उनका बच्चपन आज उभर कर सामने आ गया है पर बड़पन के बंधन में बंधे रहने से वे ऐसा आनंद नहीं ले पा रहे हैं विराम पेरा वर्षा के अभाव और गर्मी के प्रभाव से संसार में जो व्याकुलता चाई थी वह वर्षा के पहले दिन ही दूर हो गई विराम जहां खण भर के लिए चैन नहीं मिल रहा था वहां अब चैन की बंसी बज रही थी विराम पेरा वर्षा के पहले दिन ने जहां धरती को हरा भरा कर दिया सबकामन उल्लास और उत्साह से भर दिया वहां दीन दुखियों की मुसीबत की सूचना विराम उनकी तूटी फूटी जोपडियां टप टप कर चू कर देने लगी विराम बेचारे रूखा सूखा खा कर जहां पेट की आग कठिनाई से भुजा पाते थे वहां जोपडियां सवार ने भीगने से बचने की नई चिंता सवार हो गई विराम पेरा इस प्रकार वर्शा का पहला दिन आनंद और पेड़ा का संदेश वाहक बन कर हमारे सामने उपस्थित हुआ है विराम यह आश्चर्य की बात नहीं क्योंकि विधाता की सारी रचना रंग बिरंगी है विराम स्कुर्ण